दोस्तों आज के वीडियो में आप देख सकते हैं ये काफी सारे फुटबॉल इनमें हवा भरकर फिर इसकी एक बोट बनाने वाले यानी कि इसकी एक नाव बनाएंगे। फिर देखेंगे फुटबॉल की नाव काम कर पाएगी या नहीं। तो आप लोग ये सोचते होंगे कि फुटबॉल की नाव बनाई जाए तो कैसी बनेगी। के वीडियो में आपका यही डाउट क्लियर करने वाले यानी कि आपको ये दिखाने वाले हैं कि जब फुटबॉल की नाव बनाई जाएगी तो वो नाव कैसे वर्क करेगी। तो प्लीज वीडियो में एंड तक बनेगा। दोस्तों इस एक्सपेरिमेंट को किया फेमस फुटबॉल क्रेजी एक्सवाइजर ने यानी कि अपने अमित भैया ने। तो वीडियो सारा क्रेडिट भी नहीं जाता। चलिए शुरू करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ जल्दी दबाओ। तो अभी आप देख सकते हैं जब नाव को बनाकर पानी में चलाया गया तो नाव काफी अच्छे तरीके से वर्क कर रही थी और नाव काफी मस्त लग रही थी। आपको नाव कैसी लगी कमेंट में जरूर बताओ।